आपके पास इन्फिनिक्स नॉट 11S है या 11 सीरीज का कोई सा फ़ोन है, तो उसके अंदर नोटिफिकेशन साउंड कैसे चेंज कर सकते हैं। नोटिफिकेशन साउंड चेंज करने के लिए आप जाएंगे सेटिंग पे, नीचे की साइड जाना है। यहाँ पर आपको दिख जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको चले जाना है। यहाँ पर आपको दिख जाता है नोटिफिकेशन साउंड, इस पर आपको जाना है। अब जो भी आपको कंपनी के थ्रू मिलता है, यहाँ पर आपको रिंगटोन शो कर जाता है। ठीक है, जो भी आप लगाना है लगा लीजिएगा। बाकी नीचे एक साइड दिख जाता है नोटिफिकेशन, इस पर आप जैसे टाइप करते हैं जो भी आपने डाउनलोड कर रखा होगा यहाँ पे आपका शो कर जाता है। अगर आपका शो नहीं करता है तो इस पर टाइप करेंगे, डाउनलोड वाले ऑप्शन पे जाना है। जो भी ब्राउजर होगा उस पर जाके ऐसे टाइप कर देंगे तो यहाँ पर आपका शो कर जाता है। तो इस पर आपको टाइप कर लेना है, जैसे टाइप करेंगे तो यहाँ पर आपका ऐड हो जाता है। ऐसे आपको सेट कर लेना होगा जो भी आपके फाइल में सॉन्ग होता है। ठीक है, तो यहाँ से ऐसे कर लेंगे तो अब कभी भी नोटिफिकेशन आएगा तो आपका आईफोन वाला रिंगटोन बजना चालू हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप अपने फ़ोन में चेंज कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आई बटन पे क्लिक करिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।